पिता को 25 साल की उम्र के बाद बच्चे नहीं हो गए। इसको बोलते हैं फॉलिकुलर मॉनिटरिंग। 4 टाइम गई, 4 टाइम गई, एग ज्यादा डेवलप ही नहीं हो रहे थे। जैसा रहेगा तो अपन इंशाल्लाह अडॉप्ट कर लेंगे। फिर क्या कर देंगे, कोई 6 महीने की प्रॉब्लम की है कि सब कुछ पूरा